ने वहां पे रेगलटॉस को भी नॉक कर दिया। मॉर्टल ने वहां पे कापसी पे जरूर नॉक किया है, बट मॉर्टल का पोजीशन भी रिवील हो चुका है और मॉर्टल के हाथ में एक वेक्टर है और एक वेस्टुअल के शॉटगन है। तो यहाँ पे एक डेथ ऑलरेडी नॉक फिनिश हो चुके हैं और यहाँ पे आयनिस के बदले वेस्टुअल के सहारे शॉटगन बैटल लेना चाहेंगे मॉर्टल के अगेंस्ट, बट मॉर्टल के पास भी S686 है। मॉर्टल बहुत ही ज्यादा केयरफुल है यहाँ पे मशीन के लिए और अब एक शॉट लिया, दूसरा शॉट लेके नॉक कर दिया मॉर्टल ने। इंस्टेंटली रिलोड करेंगे और बदरेव को भी नॉक कर देंगे।